look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? सब्सक्राइब टू माई चैनल अफशीन रूटीन वीलॉग। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। यहाँ पे पिया जा रहा है सूप। तो मेरे हस्बैंड के कुछ फ्रेंड्स आए थे, उन्होंने मंगवाया था उनके लिए, तो फिर मेरे लिए भी एक मंगवाया। तो मैं यहाँ पे जो है ट्राई कर रही हूँ और ये मैं दिखा रही हूँ आपको अपनी मील्स। यहाँ पे चल रही है हमारी पैकिंग, जैसे कि वीकेंड स्टार्ट हो चुका है, हम जाने वाले हैं अपने घर। ताहा रहमान और रेयान रहमान को तो पहले ही रेडी कर दिया है और अब जो है रेडी करने लगे हैं आयशा ज़ैनब को। और ये देखें हमारे गार्डन में जो है हमने वो साबुत धनिया नहीं होता, उसमें कीड़े हो गए थे, तो उसको ड्राई करने के लिए रखा था। तो उससे पहले ही जो है ना वो कौवा मैना के वो खा रहे थे, उनको बहुत टेस्टी लग रहे थे। ये ताहा रहमान रेयान रहमान हो चुके हैं रेडी, मैं भी हो चुकी हूँ रेडी। अब करना है आयशा ज़ैनब को रेडी और मेरे हस्बैंड पहुंच चुके हैं। वो कह रहे हैं फटाफट सब लोग रेडी हो जाओ, निकलना है। तो उन्हें मैं खाना सर्व करने लगी हूँ लंच, तो वो आके करेंगे सबसे पहले लंच। शेफ़ ने जो है वो बनाया है आज अंडे का सालन। इस तरह से अंडे का सालन वो अच्छा बनाता है। कभी कभी क्या करता है कि जो है वो बहुत ज़्यादा इसको कर देता है, पका देता है, तो वो ऐसे सॉफ्ट नहीं रहते ना अंडे। अच्छा, ये मैं बहुत बार आपको अपनी नील्स दिखाए हैं मैंने। अच्छा फ्रेंड्स, ये जो है ना मैं बॉईल करी थी कुकर में कॉर्न। बच्चों ने मुझे कहा कि मामा गाड़ी में आप कुछ ना कुछ लेके चलना, तो ताकि हम खाते हुए जाएंगे तो एंजॉय करेंगे, मज़ा आएगा। So I trip on my tongue, never thinking you were number one. और ये हमने जो है वो अभी स्टे किया है मेपो खास। जैसे कि मेरी जो ब्रदर इन लॉ हैं उन्हें बर्गर बहुत ज़्यादा पसंद है, तो इस तरह की चीज़ें उन्हें बहुत अच्छी लगती हैं। तो हमने कहा यहाँ से जो है मीपो खास के बेस्ट वाले बर्गर मिलते हैं। तो मेरे हस्बैंड ने कहा मैं ज़रूर अपने भाई के लिए लूँगा। तो बस फिर मैंने अपने हस्बैंड को पकड़ा दिया मोबाइल, तो उन्हें बड़ी शर्म आ रही थी। उन्होंने कहा ये सब काम तो मुझसे ना करवाओ। मैंने कहा प्लीज़ थोड़ी सी तो वीडियो तो आप शूट करके दे दें। तो ये वही इंतज़ार हो रहा था। अब हम निकल पड़े हैं और ये रास्ते में आपको दिखाने की कोशिश करती कि कैमल से हम घर पहुँच चुके हैं। और मेरी ब्रदर इन लॉ बहुत सारी चीज़ें लेके आए। मेरी मदर इन लॉ जो है हलीम लेकर आए थे वो लोग, और रोल वगैरह लेकर आए थे, तो वो गर्म करके हम खा रहे थे। और यहाँ पे आयशा ज़ैनब जो है जिसने नाक में बहुत ज़्यादा किया हुआ है दम। बस हम लोग जो है वो एक ही दिन के लिए गए थे, उसके बाद हम आ गए वापस अपने घर पे। और ये है उसके बाद की वीडियो। क्या हुआ, छोया छोया का दूध दे रही हूँ। पहले बताओ जूते का ये पीछे वाला पार्ट कहाँ गुम कर दिया मिट्टू। ये कभी नहीं उतारते, आपने तो जूता ही तोड़ दिया न्यू। तू सीधे हो जाओ, अब तो पेन नहीं हो रहा। खलिया सुसु। और यहाँ पे मैं आयशा ज़ैनब के लिए जो है सबसे पहले करने लगी हूँ दूध गरम, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा रो रही। तो सबसे पहले उसे जो है दूध गरम करके दूँगी, उसे वो थोड़ा चुप हो जाए, उसके बाद फिर हम लोग जो है अपना डिनर करेंगे। ऐसे करते करते जो है मैं रात को बहुत देर हो गई। हलीम हम उधर से लेकर आए थे, रेयान का होमवर्क रहता था, रेयान को फटाफट होमवर्क करवाया। और आयशा ज़ैनब भी साथ में शुरू हो गई थी, उसको भी करना है होमवर्क। और यहाँ पे जो है रेयान रहमान कर रहा है अपना होमवर्क, और मैं जो है वो बनाने लगी हूँ कहवा। जैसे कि विंटर स्टार्ट हो गए तो ये कहवा जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वो बनाया, फिर तीनों बच्चों को जो है जब थोड़ा हल्का सा ठंडा हो गया तो तीनों बच्चों को जो है थोड़ा थोड़ा फीडर में दिया, ख़ुद भी पिया। बहुत इफ़ेक्टिव है, इसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। ज़रूर आप अपने बच्चों को बना कर पिलाएँ। इस कहवे की भी एक अलग सी वीडियो बना के हमने जो है चैनल पे डाली हुई है, बहुत इफ़ेक्टिव है। आप लोग पिएंगे आपको खुद पता चलेगा। Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone but I choose you. Hop back. और ये नेक्स्ट डे की वीडियो, ये हमने मीपो खास से बाय की थी बाका खानी। ये बहुत ही सुपर क्रिस्पी वाली बाका खानी थी, बहुत ही अच्छी लगती है मुझे ये। और ताहा की जो है वो तबीयत सही नहीं थी, तो डॉक्टर ने कहा था कि ताहा को जो है वो बिल्कुल खिचड़ी सी बना के देनी है, कोई भी इस तरह का फास्ट फूड या कुछ इसने नहीं खाना है। तो उसने कहा कि मम्मा बिल्कुल खिचड़ी नहीं आप बना के दो, आप उसमें थोड़ी सी वेजिटेबल्स ऐड कर दो। तो ये बस उसी को बना कर दे रही थी। चलिए फ्रेंड्स, इसी तरह चैनल के साथ कनेक्टेड रहें।
शेयर करें मेरी वीडियो को, लाइक करें, वॉच एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।